कहते हैं अगर तुम किसी जमाने वाले ठंड में फंस जाओ तो किसी बड़े जानवर का पेट चीरकर उसके अंदर घुस जाना, तुम्हारी जान बच जाएगी। पागलपन लगता है ना, लेकिन फिल्म द रेवेनेंट में ऐसा ही एक सीन था। अब मिथ बस्टर्स ने सोचा क्या ये सच में पॉसिबल है। अब इसे टेस्ट करने के लिए एडम ने एक बड़ा फॉर्म वाला डायनासोर बनाया। जेमी ने उसके अंदर प्लास्टिक की परतें और नकली ऑर्गन्स डाले ताकि असली जानवर जैसा हीट रिटेनिंग सिस्टम बन सके। फिर उसमें रखा गया एक टेस्ट डमी जिसके अंदर कॉपर पाइप्स और हीटर्स लगे थे ताकि असली इंसान के शरीर जैसा ब्लड फ्लो और टेम्परेचर बना रहे। इसके बाद उस डमी को डायनासोर के पेट में बंद कर दिया गया और बाहर का माहौल बिल्कुल ठंडा कर दिया गया। 10 मिनट बाद डमी का टेम्परेचर सिर्फ 1% गिरा, लेकिन फिर स्टेबल हो गया और 2.5 घंटे बाद भी उसका टेम्परेचर सिर्फ 91 फ़ारेनहाइट तक ही गिरा। यानी फिल्म वाला तरीका हकीकत में जान बचा सकता है।